सो हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एक्वा टोनी। एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है कि हमारी फिश जो अपने एक्वेरियम के टॉप में गैस्पिंग क्यों करती है। उसका क्या मेन रीज़न है कि आपकी फ़िश अगर ऊपर गैस्पिंग कर रही है तो उसके कुछ मेन रीज़न है जिसकी वजह से फ़िश गैस्पिंग करती है। तो सबसे पहला चीज़ तो ये है कि अगर आपके वाटर का जो क्वालिटी है, जो वाटर टेम्परेचर है, अगर वो ज़्यादा हाई है, जो ज़्यादातर गर्मियों में होता है या फिर सर्दियों में हम हीटर लगाते हैं और आपके उसमें थर्मोमीटर ना हो, जैसे मैंने एक थर्मोमीटर लगा रखा है, अगर ऐसा थर्मोमीटर या फिर जो काफ़ी तरह के थर्मोमीटर आते हैं, अगर आपके एक्वेरियम में नहीं है और आपके वाटर का टेम्परेचर इंक्रीज हो गया है, तो इस वजह से भी आपकी फिश ऊपर गैस्पिंग करेगी, उनको ऑक्सीजन लेने में प्रॉब्लम होगी, क्योंकि आपके वाटर का जो ऑक्सीजन होता है वो बर्न हो जाता है। अगर हम आपको एक छोटे से रूम में अगर बहुत सारे जन हो जाएं और गर्मी का टाइम हो या फिर उधर ब्लोअर चल रहा हो, तो आपको भी सांस लेने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाएगी। सेम ऐसे ही होता है फिश के साथ भी कि अगर उनके वाटर का जो ऑक्सीजन लेवल है अगर वो डाउन हो जाए तो फिश ब्रीदिंग करने में उनको डिफ़िकल्ट होता है और वो ऊपर गैस्पिंग करने लग जाती है। आपने देखा होगा। तो वैसे तो बहुत सारी ऐसी फिश है जो टॉप में रहती हैं, जैसे कि अब मेरे पास है ज़ेब्राटीनियस है, फिर गप्पीज़ हो गई और काफ़ी ऐसे जैसे कोई फिश हो गई, वो काफ़ी ज़्यादातर ऊपर टॉप टॉप में रहती हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर फिश को ये प्रॉब्लम हो, पर मोस्टली होता है ये जब कि आपका अगर ऑक्सीजन का मात्रा कम हो गया आपके एक्वेरियम में। ये जैसे मैंने आपको बताया कि ये हीटर के मतलब वाटर टेम्परेचर इंक्रीज होने की वजह से भी हो जाता है, या फिर आपका पानी का क्वालिटी ख़राब है, आपने काफ़ी टाइम से पानी चेंज नहीं किया एक्वेरियम का, तभी भी हमारा काफ़ी सारे जैसे अमोनिया हो जाता है और भी सारे लेवल्स होते हैं जो डाउन हो जाते हैं। उसकी वजह से भी आपका एक्वेरियम का जो ऑक्सीजन लेवल है वो डाउन हो जाता है। या फिर आपका एक्वेरियम ओवर क्राउडेड है, बहुत ज़्यादा फिश है आपके पास। हम जैसे नए नए होते हैं तो हम फिश लेके आते हैं घर में और कलरफुल होने की वजह से हम काफ़ी सारे उसमें भर देते हैं, जिस वजह से भी फिशेस को ओवर क्राउड होने की वजह से ऑक्सीजन की लेवल उनका लेवल डाउन हो जाता है और आपकी फिशेस मरने लग जाती है। तो आप ये एक वो रखिए, आइडिया रखिए, जब भी आप एक एक्वेरियम लेते हैं, पहले तो मैं आपको ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप कभी भी नई फिश लेके आते हैं घर में, नया एक्वेरियम लेके आते हैं, तो कम से कम 1.5 फुट का एक्वेरियम लेके आएँ और उसमें 5 से 6 फिशेस सफिशिएंट होती है, अगर आपके एक्वेरियम में और ज़्यादा कुछ है नहीं तो। अब मैं आप सबसे ये भी और रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उस बेल आइकन को टैप कीजिए कि मैं आगे जो भी वीडियो बनाऊँ आप सबको प्रॉपर नोटिफिकेशन आती रहे और आपको प्रॉपर नॉलेज मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, जैसे मैं आपको बता रहा था कि गैस्पिंग की इशू, तो और दूसरा मेन रीज़न होता है कि फिश का अगर पानी में इन्फेक्शन हो गया हो, अगर बैक्टीरिया का मात्रा, अगर जो हार्मफुल बैक्टीरिया होता है उनका लेवल अगर हाई हो गया हो, तो आपके फिश को भी डिजीज़ हो जाता है। जैसे कि मोस्टली शिकायत आती है कि फिन रॉट हो जाता है, फिन गल जाते हैं फिशेस के, या स्पॉटेड्स पड़ जाते हैं। उसकी वजह से भी फिश जब बीमार होती है तो वो ऊपर गैस्पिंग करने लग जाती है, उसको सांस लेने में दिक्कत हो जाती है, क्योंकि उनके गिल में इन्फेक्शन हो जाता है और उनको सांस लेने में दिक्कत होती है। तो ये भी एक रीज़न होता है। और ज़्यादातर ये होता है कि अगर आपका प्लांटेड एक्वेरियम है और आपके एक्वेरियम में बहुत सारे प्लांट हैं और आपने ऑक्सीजन लेवल का कहीं सेटअप नहीं किया हुआ है, कि आपने सिर्फ एक टॉप फिल्टर लगा दिया और थर्मोमीटर ये सब लगा दिया और आप सोचो कि हाँ मेरा एक्वेरियम बहुत सही दिख रहा है और फिश भी दिक्कत नहीं दे रही, पर आगे जाके ये दिक्कत देती है, क्योंकि क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड का जो मात्रा हो जाता है वो हाई हो जाता है प्लांट की वजह से, और उससे भी फिश को ऑक्सीजन लेने में दिक्कत होती है। तो आपने जैसे देख रखा है, मैंने टॉप फिल्टर लगा रखा है, इससे भी बबल आता है। मैंने अभी उसे स्लो कर रखा है, जैसे आपको ज़्यादा आवाज़ ना आए और ज़्यादा हलचल ना हो, इस वजह से मैंने उसे स्लो कर रखा है। तो उसमें से भी बबल निकलता है, जिस वजह से ऑक्सीजन मिलता रहता है प्रॉपर फिश को। तो अगर आपका प्लांटेड एक्वेरियम है तो सबसे मेन चीज़ है कि एक साइड में कोई भी ऑक्सीजन बोर्ड, या अगर आपका ऐसे टॉप फिल्टर है तो उसका एक लेवल लगा के रखें, जिसमें कंट्रोलर, जिसे आपने देखा होगा आपको एक्वेरियम शॉप में इजीली मिल जाएगा, उससे आप लेवल हाई या लो कर सकते हैं। तो उससे भी आपको आपकी फिश को प्रॉपर ऑक्सीजन मिलती रहेगी। और जब भी हीटर आप लगाते हैं तो मेंटेन रखने के लिए थर्मोमीटर ज़रूर रखें। और अभी जैसे सर्दी आ रही है तो 28 टू 29 टेम्परेचर बहुत सफिशिएंट होता है फिश के लिए, और थर्मोमीटर से भी हमें पता चलता रहेगा। और मैंने जैसे अपने पिछले वीडियो में भी काफ़ी सारे बता रखा है कि आप जब भी फिश रखते हैं
हफ्ते में कम से कम एक बार तो एक्वेरियम का 20 to 30% पानी चेंज करें। इससे ये होता है कि एमोनिया और ये सब का लेवल जो होता है इक्वल रहता है, आपकी फिश भी हेल्दी रहेगी, ऑक्सीजन की मात्रा भी आपके एक्वेरियम में बहुत अच्छा रहेगा और आपका एक्वेरियम भी गंदा नहीं दिखेगा। तो ये कुछ मेन रीज़न है जिसकी वजह से फिश को गैस्पिंग की इशू आती है। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप फिश पालने में नए हैं या अगर आपकी फिश को ये दिक्कत आ रही है तो ये चीज़ मेंटेन रखें। अगर आपकी फ़िश फिर भी बीमार पड़ रही है तो उसका प्रॉपर एक हॉस्पिटल टैंक मेंटेन रखें जिसमें आप हीटर फिल्टर लगा सकें। और रॉक सॉल्ट आपको ईजिली मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। रॉक सॉल्ट अपने घर में रखें अगर आप फिश रख रहे हैं, या फिर एक्वेरियम सॉल्ट रखें। और प्रॉपर जो मेडिसिन आती है एंटी क्लोरीन, एंटी एच और एंटी बैक्टीरिया, ये तीन मेडिसिन प्रॉपर रखें। इससे आपके फिश को कभी भी कोई दिक्कत आती है तो आप उसे जल्दी से जल्द ट्रीट कर सकते हैं। ऐसा ना हो कि अगर आपकी फ़िश एक बीमार पड़ी आप उसे नोट नहीं कर रहे हैं और उसकी वजह से सारी फिशेज भी बीमार हो जाएं और आपके फिश सारी डाई हो जाए। तो फ्रेंड, इनका भी केयर आप प्रॉपर तरीके से रखें। मेरे बस आपसे यही एक रिक्वेस्ट है और आप सबको मैं यही नॉलेज देना चाहता था। तो फ्रेंड्स, अगर आप सभी को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो और आपको प्रॉपर नॉलेज मिली हो तो मेरे इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें इस नॉलेज को, और मेरे इस वीडियो को लाइक करें। आपको जो भी क्वेश्चन हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको प्रॉपर नॉलेज उसका आंसर दूंगा, रिप्लाई करूंगा। और इस बेल आइकन को जरूर से टैप करें, जिससे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ आगे वो आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन मिलती रहे और आपको प्रॉपर नॉलेज मिलती रहे इस एक्वेरियम के बारे में। तो तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद।